ना बोले कुछ गाड़ी मतलब नहीं बगल में अपने वन मिनट होल्ड तो मारते को दर्शन तो मारते को दर्शन थोड़ा पीछे ले लो पीछे लेकर पीछे लो मेरा पान जल्दी लो गाड़ी आ रही है पीछे लो लवकुश पीछे लो लवकुश पीछे लो लवकुश शॉट इधर से आएगा बस बिल्कुल सही है